कभी करती हैं मुलाकातें, कभी करती हैं मुलाकातें, कभी यादों में बरसातें, किताबें करती हैं बातें, किताबें करती हैं बातें। मन की गहरी झील में कूद जाती हैं कभी, सोच के दरिया के संग संग बहती जाती हैं कभी, चाहे शाम हो या हो रातें, किताबें करती हैं बातें। टू सेलिब्रेट द वर्ल्ड ऑफ बुक्स एंड आइडियाज, ऑफ लिटरेचर, डिबेट एंड डायलॉग, दूरदर्शन ब्रिंग्स यू अ यूनिक शो, किताबनामा, बुक्स एंड बियॉन्ड। We have with us Javed Malick and Mahmood Farooqui. Both of them are very important voices in the context of culture and literature as well as theater today. We are assembled here actually to talk about Habib Tanvir. There are basically two major contributions that he made. One of them is very important because it's unique, nobody else had done it before that, is that he realized that the basic function of theater is to entertain. He realized that entertainment and social meaningfulness can go together and have to go together. Because it is not mindless fun. It is something which has laughter in it. It has music and liveliness and of all the folk energies and so on and so forth. And also has something for your mind, something to stimulate your thinking. And it is not just laughing in a mindless fashion. So that's one contribution of his, that his theatre, whether it is a tragic story such as Bahadur Kalarein or Dekh Rahe Nain or even the Lahore play, they're all extremely entertaining plays. Entertaining in a very profound sense of the word entertainment. And they're also socially extremely meaningful plays. So that's one thing. Another thing that he did, and that's where he's remarkable and is unique, is that when he came back from England, that was the time when there was no structure, regular, formally organized theatre training programs in India. So people used to go to England, and there were a couple of other people who also went to RADA. He went there, and uniquely, he did not like to be there. He got thoroughly disillusioned. He said, ye theatre training mujhe nahi chahiye. और वो लौट के आए और उन्होंने फिर फोक आर्टिस्ट के साथ काम करना शुरू किया एंड मेनी पीपल हैव गॉन बैक टू फोक फॉर्म्स और ये महमूद हिस्टोरियन है दे नो के द ट्रेडिशन एंड फोक यू कैन हैव वेरियस काइंड्स ऑफ अप्रोचेस टू द पास्ट वन इज एंटीक्वेरियन अप्रोच व्हाट आई कॉल एंटीक्वेरियन व्हेन यू जस्ट कलेक्ट दिस रिलिक्स फ्रॉम द पास्ट एंड क्रिएट अ म्यूजियम ऑफ दिस रिलिक्स And another can be a revivalist approach when you try to resurrect all these things and with artificial resuscitation and transfusion of blood, try to make them come alive, which is an impossible task, which is also reactionary in political sense.
Habib Saab did not do any such thing. He worked creatively with these forms and with these traditions. And like he used to say, जब भी उनसे बात होती थी वो कहते थे कि मैं कभी folk forms या traditions के पीछे नहीं भागता हूँ, मैं हमेशा folk artists के पीछे भागा हूँ, which is very true. वो literally उनके पीछे भागते थे क्योंकि जब उन्होंने काम करना शुरू किया कलाकारों के साथ, तो कलाकारों में कोई एक सेंस ऑफ डिसिप्लिन जो प्रोफेशनल थिएटर अर्बन थिएटर का होता वो नहीं था. वो आते थे दिवाली के में या किसी के हाल में घर जाते थे, गायब हो जाते थे. हबीब साहब गांव गांव जाकर के उनको ढूंढ के लाते थे, छत्तीसगढ़ के पकड़ पकड़ के लाते थे, डांट के लाते थे. कोई उनसे लिखवा लीजिए, आप एग्रीमेंट करवा लीजिए, कॉन्ट्रैक्ट करा लीजिए, डिड नॉट हैव एनी मीनिंग फॉर देम. बट इट्स ग्रेजुअली दे रियलाइज के डेट्स आर इम्पॉर्टेंट, परफॉर्मेंस डेट्स आर इम्पॉर्टेंट, बट दैट केम मच लेटर. सो ही यूज्ड टू रन आफ्टर देम. ही गॉट देम एंड द काइंड ऑफ theater that he produced after that was actually a very interesting and very rich interaction, intermingling of the folk energies and skills and his own urban, sophisticated, modern and very scientific social consciousness. And it was through this, the marriage of these two, that the theater was created. And it was a third thing. It was neither your typical modern urban proscenium theater, nor was it your typical folk form. It was a new kind of theater altogether, and that's something to my mind which nobody has done before him, and I don't know of very many people who have been doing it after. Mahmood Saab, aap translate kiya hai the entire memoirs of Habib Tanvir. Please tell us about firstly the difficulties in translation, because you had to have you must have had a lot of material. And how did you organize the structure, and how, what came about in the process of translation? हबीब साहब ने अपनी आप बीती जो है लिखनी शुरू की थी जब वो 81-82 बरस के थे, और उनका इरादा था कि उसको 3 वॉल्यूम में लिखेंगे. जो उस उम्र पे जब कोई लिखना शुरू कर रहा है, टू हैव दैट काइंड ऑफ एन एम्बिशन ऑल्सो यू नो बी टोकन्स एन इनक्रेडिबल अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस इज वेल यू नो. बट सैडली उनको एक पहले ही वॉल्यूम था, तो वो पहला वॉल्यूम था जब उनकी जिंदगी का, थिएटर की जिंदगी का और उनकी अपनी जिंदगी का जो सबसे इंपॉर्टेंट मोड आता है, जब वो राडा इंग्लैंड में रॉयल अकेडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट्स में पढ़ने जाते हैं, फिर वहाँ से उसको छोड़ के यूरोप का भ्रमण करते हैं, पूरा यूरोप घूमते हैं, ब्रेस्ट के शहर पहुँचते हैं, ब्रश के सारे प्लेस देखते हैं. वो बड़ी उनकी, तो उनकी ट्रेनिंग थिएटर की एक तरह से इसी सैर और सपाटे में हुई, जिसमें वो यूरोप घूमते रहे, गाने गाते रहे, लिखते रहे, प्लान करते रहे नए प्लेस करना. तो अनफॉर्चुनेटली ये आप बीती जो है वो उनकी उस वक्त उतना ही लिख पाए थे इंग्लैंड जाने के बारे में, तब ये खत्म हो गई. तब मतलब जब उनकी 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 मौत हो गई, वो नहीं लिख पाए उसके बाद. तो एक तरह से ये थोड़ी सी इनकम्प्लीट थी. तो मेरा काम ये था इसको ट्रांसलेट करते वक्त कि उसको इस तरह से पेश किया जाए कि अपने आप में ये लोगों को न सिर्फ हबीब तनवीर साहब की ज़िंदगी से, बल्कि उनके सारे थिएटर की जो जो उनका हिस्ट्री रही है, जो उन्होंने काम किया है, उससे भी थोड़ा सा रोशनास कराए, थोड़ा उनको उससे तारुफ उनका पैदा हो. उसके लिए फिर मैंने एक अच्छा लंबा दिबाचा यानी इंट्रोडक्शन लिखा, उनके कुछ और इंटरव्यूज़ को जमा किया. किताब को ट्रांसलेट करते वक्त जाहिर से बात है बहुत मुश्किलात आईं, क्योंकि उसमें शायरी बहुत है और शायरी का ट्रांसलेशन करना तो बड़ा मुश्किल काम है. तो मैं तो भैया उसका जो मतलब अंग्रेजी में जो प्रोजेक मतलब निकलता था, सीधे सीधे मैं मतलब लिख गया, क्योंकि अगर मैं राइम और मीटर में और अंग्रेजी में अगर उर्दू शायरी ट्रांसलेट कर सकता तो मैं अंग्रेजी में शायरी लिख लेता. तो काम को बहुत मुश्किल काम है. और हबीब साहब की मैन्युस्क्रिप्ट से मैंने काम किया और उनकी हाथ की लिखी हुई पेजेस से, तो अक्सर उसमें कोई वर्ड्स समझ में नहीं आता था, पढ़ने में नहीं आता था. कई दफ़ा जावेद साहब उनके भांजे भी हैं, तो बचपन से उनको जानते हैं, देखा है. कई दफ़ा मैंने उनको भी फ़ोन किया मालूम करने के लिए कि भैया आपा जान कौन है और रायपुर में फ़लानी जगह क्या थी और क्या नहीं है. पर मुश्किल इतनी ख़ास नहीं थी, बस ये था कि उनका जो जो उर्दू में उन्होंने जो लिखा है उनका टच बड़ा लाइट है. बड़े आराम से आहिस्तगी से वो बात कहते कहते इधर से उधर घूम के इधर उधर चले जाते हैं और डाइग्रेशंस बहुत हैं. एंड डाइग्रेशंस इज द वेरी स्टफ ऑफ राइटिंग, तो जाहिर सी बात है उसको. तो वो कलोक्वियल अंदाज, चाटी और आम फहम और बड़ा गुफ्तगू का जो अंदाज था उनकी तहरीर में, उनके लिखने में, उसको निकाल के लाना था बाहर, ज़रूरी था वो काम. तो वो काम करने में थोड़ा सा वक्त लगा और शायरी से मैं ज़्यादा नहीं जूझा, क्योंकि मतलब शायरी से ज़्यादा जूझना भी नहीं चाहिए, वो सेहत के लिए नुकसान. एंड ही ऑल्सो मेड एक्टर्स आउट ऑफ द पीपल, द कम्युनिटी व्हिच ही एंगेज्ड विद, व्हिच इज प्रोबब्ली द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग टू डू. ही डिड, बट आई थिंक ऑल्सो ही वॉज लकी टू हैव बीन वर्किंग इन, ही वॉज ऑल्सो स्लाइटली लकी, जावेद भाई आई थिंक यू नो बेटर, टू हैव बीन वर्किंग इन द नाचा ट्रेडिशन. हिंदुस्तान के किसी और नॉर्थ इंडिया में कम से कम ऐसा डेवलप्ड और इवॉल्व ड्रामेटिक फॉर्म आपको नहीं हासिल है जैसा छत्तीसगढ़ के नाचा में मैसर. तो वो चीज से उनको बहुत मदद मिली, क्योंकि वो जो एक्टर्स थे वो हजारों की सामने परफॉर्म करते थे. एक बहुत दिलचस्प बात ये है कि हबीब साहब ने जब इनसे काम करना इनके साथ शुरू किया,
नाचा के आर्टिस्ट को. पहली बात तो इन्होंने जब इंग्लैंड से लौट के आए तो मिट्टी की गाड़ी किया तो उसमें 6 आर्टिस्ट लेके आए थे और उनको लेके उन्होंने काम किया. अच्छा उस ज़माने में ये दिस इज 1959 तो वो खुदसिया जैदी का हिंदुस्तानी थिएटर था उसमें थे. उनके लिए उन्होंने मिट्टी की गाड़ी किया था. बहुत ही दिलचस्प बहुत उम्दा प्रोडक्शन है. वो अभी तक करते रहते हैं अखीर तक वो अपने कलाकारों के साथ. उसमें उन्होंने 6 इस्तेमाल किए थे गांव के लोग शुरू में जब किया था हिंदुस्तानी थिएटर के लिए. उस ज़माने में एक ज़हनियत ये थी, ये ख्याल ये था कि एक्टर हमेशा गोरा चिट्टा खूबसूरत सा आदमी होना चाहिए का. तो वो खुदसिया जैदी के जहन में भी यही बात थी. और वो ये शो साकिर हुसैन साहब के सामने किया जा रहा है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के सामने किया जा रहा है. खुदसिया जैदी वॉज वेरी एंग्री और वो उसके हबीब ये क्या लेके आए हो, ये देहातियों को गंवारों को हमारे स्टेज पे चढ़ा रहे हो, ये इनके सामने होने वाला है. हबीब साहब न्यू व्हाट ही वाज डूइंग क्योंकि जैसे एज आई लुक एट हिज एंटायर ट्रैजेक्टरी एंटायर करियर ऑफ हिज इन थिएटर इज रियली कैन बी डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट्स. द मेमोर्स कवर ओनली द फर्स्ट पार्ट व्हिच इज द formative period with Raipur and Bombay, IPTA, PWA and so on. Second part is the exploratory period when he comes back and decides that he has to work if he has to create really truly Indian theatre, a modern theatre which is modern as well as genuinely indigenous, then it has you have to work and you have to build upon not by reviving or any such thing but you have to work close to and creatively work with the traditions, the folk traditions that are there. That's what he did. So this exploratory period mein unka ye tha ke he was exploring. He knew what he wanted. He was still very clear in his mind what he wanted, but he was not yet clear as to how he will get it. So he was experimenting with all kinds of things. And it was only in the 1970s with Charan Das Chor and after that 72 workshop in Raipur, after which they created the Gaon Ka Naam Sasural play, that he arrived. मनी लगे और कहूँ चल दे भगवान मोला एक जन छोड़ दे जी वो चोर बात सही चोरा करेंगे चोर चोर. उसके बाद उनके सामने एक ही एक मुश्किल ये थी कि और वो काफ़ी देर तक उसको कहते थे कि मैं परेशान रहता था देख करके कि ये नाचा के जो कलाकार हैं इतनी एनर्जी इतने अच्छी तरह से परफॉर्मेंस इनका होता है जब ये अपने स्टेज पे होते हैं गांव के. जब मैं इनको यहाँ लेके आता हूँ दिल्ली में और स्टेज पे रखता हूँ तो कुछ हो जाता है इनको, ये कुछ ढीले पड़ जाते हैं. एंड देन आफ्टर थिंकिंग वेरी डीपली एंड फॉर अ लॉन्ग टाइम आई डिड रियलाइज कि ही वाज मेकिंग टू मिस्टेक्स. वन व्हाट ही वाज टॉट बाय ऑल थिएटर स्कूल्स इन ब्रिस्टल एज वेल एज एट राडा के ब्लॉकिंग द सीन ऑन अ पीस ऑफ पेपर, डिजाइनिंग द लाइट ऑन अ पीस ऑफ पेपर, टेलिंग द आर्टिस्ट के आप एग्जिट करेंगे लेफ्ट से या राइट से या पे, दे कुडंट मूव ऑन अ लाइन, दे वर इलिटरेट मोस्ट ऑफ देम एंड दे कुड नॉट टेल लेफ्ट फ्रॉम राइट मोस्ट ऑफ द टाइम, दे कुड नॉट रिमेंबर दैट. तो वो उससे उनको कन्फ्यूजन होता था. सेकेंड मिस्टेक ही थॉट ही वॉज मेकिंग वॉज ही वॉज मेकिंग देम स्पीक स्टैंडर्ड हिंदुस्तानी. उनकी जुबान गाँव की छत्तीसगढ़ी डायलेक्ट है और वहाँ उसमें वो रिलैक्सडली अपने तरीके से बात करते हैं और मज़े से बात करते हैं और उसकी पूरी एनर्जी उनकी क्रिएटिविटी उसमें उजागर होती है, खुल के सामने आती है. और इसकी वजह से दैट इनहिबिट्स कि द एफर्ट टू रिमेंबर द लाइन्स इन स्टैंडर्ड हिंदी एंड टू डिलीवर देम ऑन स्टेज वॉज रियली इनहिबिटिंग देम एंड देयर परफॉर्मेंस. So he changed these things. He started using improvisation for a method instead of blocking scenes on a piece of paper or anything. And he started working with these artists. Okay, you speak. He used to call it giving them their autonomy. He gave them their autonomy. Aur unse kaha ki apni zuban mein baat karoge. Dadu Maharaj, kya ho raha hai sahab? Yeh koi chor bhag kya hai? Are chor ka dhuni ke khaak mein chor kar raha hai ji. Maal wale ghar se hai tab maal pa hai. यहाँ कुमो चोर नहीं आए, चोर न खोजे में है ना, जाओ हाँ जंगल झाड़ी में खोज में रंग का खारा में चोर को जुड़ा सॉरी. और यू विल सी कैन मोस्ट ऑफ हिज प्लेस देर विल बी लाइक इन द शेक्सपियर मिथ नाइट्स
Midsummer Night's Dream. The aristocracy is all speaking Urdu and you know, standard language, while all the plebeians speak Chhattisgarhi. That the artists, those whom Shakespeare calls mechanicals, those artists, performers, they go around, they all have their names like Snout and Bottom and so on, like in Shakespeare, but they go around saying Jai Shankar, and then they keep talking in Chhattisgarhi, and like this lovely line in Shakespeare when Bottom suddenly has got this head of a donkey on his body, and one of the characters tells him, "Has Bottom, thou art translated." So in Habib's play, this guy says, "Bottom, Bhagwan to raksha kare hai, Bottom to teha ekdam parivartit ho gaya." So wo parivartit ho gaya hai, wo Chhattisgarhi mein kaha usne. So ye autonomy jab unko diya, to then they were free. They got their freedom. They did very well. They were just told, they did Shakespeare, they did Brecht, they did all kinds of plays. Agra Bazaar, in fact, is one such play. It's a very busy stage. There's so many things happening in that stage. What are your comments on Agra Bazaar? I think it's uncanny actually. Agra Bazaar, unhone Europe jaane ke pehle kiya tha. और आगरा बाजार में ऑलरेडी जो उनके थिएटर के जो कुछ जो है बर्ड जो फॉर्म्स हैं वो हमको देखने को मिलते हैं कि मतलब जरा बहुत ओपन मूवमेंट है, बड़ी फ्लुइडिटी है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, गाना हो रहा है, स्टेज पे डांस हो रहा है, जन्माष्टमी भी मन रही है, सिख भी अपना जुलूस लेके जा रहे हैं गुरु का, और मतलब कवायफ भी है. तो उन्होंने बहुत जो ये जो खुलापन पैदा किया आगरा बाजार में, ये बाकी उनके थिएटर करियर में आगे तक हमको दिखाई देता है एक तरह से. मतलब मगर वो जो वो छत्तीसगढ़, उनको शायद उतना वक्त लग नहीं था पहुँचने में कि भाई छत्तीसगढ़ी जबान दे दो उनको, उनको उनको चलने दो वो, मगर उसका उनका नोट जो है वो पहले से लग चुका था. आगरा बाजार एक्चुअली आगरा बाजार में महमूद, मुझे लगता है कि दो चीज़ें जो हबीब साहब के थिएटर में थ्रू आउट रही वो दोनों दिखाई देती. एक तो उनका प्रो पीपल पॉलिटिकल इंटेलेक्शन विद द डेमोक्रेटिक कल्चर, प्लेबियन कल्चर, देयर कंसर्न्स, देयर लाइफ. सेकेंड, एंड दैट्स व्हाई ही चोज नज़ीर फॉर दैट रीजन, एंड सेकेंड हिज लव फॉर पोएट्री एंड म्यूजिक. ये दोनों चीज़ें उसमें नहीं, और ये दोनों चीज़ें उनके थिएटर में उस वक्त से लेकर के राज रख तक लास्ट प्ले दैट ही डिड देखी जा सकती हैं. उसका बहुत अहम बात ये है कि आगरा बाजार 1954 में पहली बार हुआ था, एंड टुडे इट्स 2013, यू नो 60 साल हो गए हैं. नाटक अभी भी बहुत पॉपुलर है, अभी भी लोग जाते हैं, झूम के देखने जाते हैं, झूम के गाने उसके सुनते हैं, तालियां बजाते हैं, लोटपोट होते हैं. 60 साल तक मॉडर्न इंडिया में कोई प्ले चलता रहा हो मुझे उसके बारे में नहीं पता कि कोई और प्ले है जो 60 साल से चल रहा है, लोग अभी भी उसको इतना देखने जा रहे हैं. और कम ही होता है दुनिया में ऐसा कि कोई एक तरह का एक प्ले नाटक क्रिएट हो जो इतना लंबा चले. जैसे उनकी रेपर्टरी भी, मतलब आमतौर से थिएटर रेपर्टरीज कायम होती हैं 4 साल 5 साल चलती हैं, पर हबीब साहब ने उसको 40 साल चलाया और 50 साल चलाया और अपने खूने जिगर पे चलाया सिर्फ, क्योंकि ऐसा तो नहीं था कि उनके पास कोई लंबी चौड़ी टीम थी. तब इट्स लाइक मैनेजिंग अ कंपनी ना भाई, आपको एक्टर्स का कहाँ रहेंगे, एक्टर्स क्या खाना खाएंगे, उनका इलाज क्या होगा, उनको तनख्वाह कितनी मिली, उनको एडवांस कितना मिला, उन्होंने कितना, उनका रेलवे रिजर्वेशन अगर कहीं जाना है तो रेलवे रिजर्वेशन का कंसेशन भी चाहिए, रिहर्सल की भी जगह अरेंज करनी है, उसके साथ साथ एक्टर्स का मूड भी खराब हो जाता है उसको भी सुधारना है, उसके साथ साथ आपको डायरेक्शन भी करना है, स्क्रिप्ट भी लिखनी है और अपनी बाकी तमाम चीजें और करनी है. सो दिस इज अ इनक्रेडिबल एक्ट ऑफ डिवोशन, लेबर एंड एन इंटेलिजेंस इन रनिंग अ रेपर्टरी फॉर सो लॉन्ग एंड टू कंटिन्यूअसली डू प्रोडक्शंस विद इट. और बड़े कमाल की बात है हबीब तनवीर साहब, ये कमाल हिंदुस्तान जन्नत निशान में ही हो सकता है शायद, कि हबीब तनवीर साहब जिनके बाप हाफिजुल कुरान, बड़े बहुत बड़े मौलवी के बेटे, और उन्होंने हमको रास्ता दिखाया कि हिंदुस्तान में संस्कृत नाटक कैसे किए जा सकते हैं और कैसे करने चाहिए. उन्होंने उनके ड्रामा जो है, मतलब हिंदू मज़हब जो है वो यगानगत नहीं, उसमें इतनी रंगारंगी है और उसकी इतनी रंगारंगी और रिवायतों को हबीब साहब अपने स्टेज पर लेके आए जो किसी और ने नहीं किया आज तक, मेरे इस पैमाने पर किसी ने नहीं किया. जितना सेलिब्रेशन हमारे मज़हबों का, खासतौर से हिंदू मज़हब का, हबीब साहब के थिएटर में हमें देखने को मिलता है. हबीब तनवीर का थिएटर आप रिक्शे वाले को भी दिखा सकते हैं, आप पान वाले को भी दिखा सकते हैं, आप पढ़े से बहुत बड़े से बड़े पढ़े लिखे आदमी को भी दिखा सकते हैं. तो ये बड़ा एक लिंकेज है, जो आप लेगेसी की बात कर रही थी ना, तो वो जो हमारे यहाँ हर चीज डिवाइडेड हो जाती है ना कि पढ़े लिखे एलीट्स में और बाकी जो आवाम की चीज है, हबीब तनवीर का थिएटर उसमें उसमें एक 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 वो बनाता है, एक लिंक बनाता है. कोई तामझाम नहीं होता था, देयर वर नो ग्रेट रिक्वायरमेंट्स फॉर producing a play, ke he won't have a very complicated stage design and lights and so on and so forth. He just had his actor.
And his actors were so good that they would carry the whole thing, and it'll be like fire. It'll be like a house on fire. The production, the performance, it was just entirely on the basis of actors' skills. Because जैसे हम लोग जब theatre पढ़ाते हैं textbooks में यही कहते हैं to for a theatre to happen you need only two things, the actor and the spectator. If either of the two things missing, the theatre is not there. He really brought theatre down to that, you know, stripped it down to that level where you just don't really need. Other things are add-ons. He will have them. If you have them, he'll use them. He will not. If you don't have it, he will not use them. I think at this note, we'll have to wind up. And of course, we all know about the contribution of Habib Tanvir. He has brought folk theatre and community theatre to a space in India where nobody else ever has. And I thank you both for this discussion. Thank you and very much. It was really thank lovely. You. Thank you. I'm here in the heart of the Himalayan mountains for the Mountain Echoes Festival. And here with me is Kunzang Choden, who is Bhutan's most beloved writer. Welcome to Kitabnama. Thank you, Namita. Kunzang has written many books for children, for young readers, on architecture, on philosophy, on many, many subjects. I want her to tell us about the range of books she writes and why she writes and whom she writes for. When I start writing one book, other ideas come in and which don't fit in that book. So then I say, okay, that's an idea for another book. That's why I started with children's, well, it could be for adults and adolescents, folk tales which I heard in my childhood and which were orally, you know, because we didn't have books those when I was a child growing up. So most of these were stories that I had heard in my childhood, and that was my first book. But then I realized that there were so many other things that I could write about. In Bhutan, not many people really read. We really don't have that reading culture because we've just come so recently from an oral culture. So I said maybe it's children's stories I should concentrate on. So I have now three children's stories, Auntie Mouse and Room in My Heart, which were published by Zuban in Delhi. And now I'm doing much more an ambitious job of trying to write my memoirs. And that is really difficult because there's so many things about my life. And what do I delete and what do I keep? So I'm struggling. But in the meantime, one of the books that's most well known in Bhutan is the one that I wrote about a dog. And this is the story that is actually being used as a part of the English curriculum in the schools. It's not very well known outside of Bhutan. I had it self-published, but it's that one that has gone into many reprints. So will you do a short reading? Dawa is a yellow-brown dog. His coat is ragged and patchy, and he looks a bit scruffy all over. That's because he's a survivor of chronic mange, which has plagued him for a long time. He's an old dog. His upper lips are beginning to sag below his jaws, and the fur around his neck is gray and brittle. His legs are bent, his tail hangs down. He has an abnormally large head, which he nonetheless holds up proudly on his short neck like a fragile trophy. He does not warrant a second glance. He looks like any other stray dog in Thimphu. You can easily miss him when he is in the overflowing garbage dump, nosing around for bits of food. His dull coat just draws him into the background. You may also see him outside the temple during rituals where there's always plenty of food. You will notice, if you care to look, that he stands at a distance from the crowds, watching the other dogs snarl and growl at each other while negotiating and arguing over the scraps. A long time ago, it was this dog, Tawa, and his howling pack that kept many residents of Thimphu awake,
night after night. Sleep deprived and groggy, the poor people could not help but talk endlessly about the scourge of the howling stray dogs in the capital of Bhutan. It almost seemed as if the dogs liked being talked about at all levels of the society and were encouraged to howl more frequently, louder and longer, even on moonless nights.